वीवो मोबाइल में कॉल वॉल्यूम कैसे सेट करें फ्रेंड बताते हैं। आपको सबसे पहले अपने मोबाइल में सेटिंग ऑन करना है। आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा, नीचे से ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है। आपको सबको यहाँ से ऐसे ऐसे दबाए रखना है, कुछ इस तरीके से बढ़ा देना है। ऐसे आपको सबको यहाँ पे बढ़ाना है कॉल वॉल्यूम सेट करने के लिए। और आपको कोई एक रिंगटोन भी सेट कर लेना है। इस पर क्लिक करके कोई एक आप रिंगटोन यहाँ पे सेट, जैसे मोबाइल में रिंगटोन सेट करेंगे तभी आपका रिंगटोन बजेगा। इस तरीके से फ्रेंड आप कॉल वॉल्यूम सेट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।